देखो ये उतरा हुआ। केदारनाथ धाम में हेलीकॉप्टर की सेवा। ये भाग के गए भाई 4 7 8 9 11 आदमी गए भाई। 11 आदमी भाग के गए। 12वां आदमी यहाँ पर बता रहा है उसको, पायलट को निर्देश दे रहा है। ये सवारी आई भाई 1 2 3 4 5 ये देखिए एक ये और ये 5 6 बंदे आए हैं भाई उसमें। 6 बंदों का सामान वगैरह भी लाया है जो स्टाफ गया था। ये देखिए भाई इन लोगों को लेके आया है हेलीकॉप्टर। ये देखना आप वापिस से कितना जल्दी उड़ान भरता भाई। ये देखो भाई ये लोग ये ऐसे लेट करता भाई वापिस। ये देखो हवा चल रही है भाई तेज तेज। हवा को स्पीड से हुए ये देखिए ये गया। ये जहाँ उधर से रहे हाँ इधर से रहे। ये देखो भाई ये केदारनाथ दरबार का नज़ारा है भाई केदारनाथ धाम का। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा भाई। धन्यवाद आपका।